चुप कर जाओ। ये कुत्ती है हमारी, कुत्ता है ये बकरी कमरे में आ रही है और इसको निकाल रही है। अभी आप तमाशा देखेंगे ये कैसे निकालता है, इसको अंदर नहीं आने दे रहा। और एक ये हमारी बकरी शहजादी अलमारी में बैठी हुई है। चुड़े से थोड़ी। Cameraman ready? Sound ready? Camera roll. जरिया होती है, इनकी सबसे बड़ी जरूरत होती है रहना और खाना। वो भी रख। भूखी है भाई। अबे रद्दी रख दे। मेरे को पढ़ाई करना है।